ये जनाब ये ओके होगी गाड़ी पोर्शे 2013 मॉडल है पोर्शे। ये ओके होगी। अब स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं आपको। स्टार्ट होती है, स्टार्ट होगी और परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। काम कर रहा है। इसका सस्पेंशन भी काम नहीं कर रहा था और इसकी जो सीटें वो भी काम नहीं कर रही थी, सलाह भी नहीं दे रही थी गाड़ी, और आगे इंजन रूम में कोई करंट नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई। और मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर किसी गाड़ी के बारे में पूछना है तो कमेंट करके बताइएगा। यह है पोर्शे 2013 मॉडल और ये गाड़ी एक्सीडेंट हुई थी। एक्सीडेंट होने के बाद इसका जो मेन करंट की जो तार है ना वो गायब हो गई थी। मतलब जो मेन तार है सलफ वाली, इसमें करंट नहीं आ रहा था इसमें। तो पोर्शे गाड़ी का सिस्टम ये है कि ये जब एक्सीडेंट होती है ना, अगर इसके एयर बैग खुल जाए तो इसमें एयर बैग का सिस्टम होता है मेन तार के साथ। ये मेन तार को डिस्कनेक्ट कर देती है। तो वो मेन तार जो डिस्कनेक्ट हुई है वहाँ पर एयर बैग जो लगा है वो ये लगा हुआ है। एयर बैग का सिस्टम है ये लगा हुआ है। ये इसने डिस्कनेक्ट कर दिया इसको मेन तार को। ये जनाब ये ओके होगी गाड़ी पोर्शे 2013 मॉडल है पोर्शे। ये ओके होगी। अब स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं आपको। स्टार्ट होती है, स्टार्ट होगी और परफेक्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। काम कर रहा है। इसका सस्पेंशन भी काम नहीं कर रहा था और इसकी जो सीटें वो भी काम नहीं कर रही थी, सलाह भी नहीं दे रही थी गाड़ी, और आगे इंजन रूम में कोई करंट नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो गई। और मज़ीद वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर किसी गाड़ी के बारे में पूछना है तो कमेंट करके बताइएगा।